बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि खांसी की कोई ऐसी दवा बताएं जिससे खांसी 1 से 2 दिनों में ख़त्म हो जाए, क्योंकि खांसी धीरे धीरे बढ़ के टीबी का रूप ले लेती है और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। किसी को खांसी की समस्या हो तो वो ऑफिस जाने से कतराता है, सामने वाले लोग उससे कतराना स्टार्ट कर देते हैं। तो उसकी एक आयुर्वेदिक दवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लट जीरा, अपामार्ग, चिचिड़ा जिसको कहा जाता है। अपामार्ग आप नेट पे सर्च करेंगे मिल जाएगा। उसके एक डंठी होती है जिसमें जीरे की तरह एक लटकी हुई चीज़ मिलेगी। आप वो पूरी डंठल काट के ले आएँ और उसको आग पे भून लेना है। आग पे भूनने के बाद आप उसको निकाल के उसका पाउडर बना लें। जो जीरा है उसका आपने पाउडर बना लेना है। आधा चम्मच पाउडर, आधा चम्मच शहद। खाने के बाद उसको चाट के ऊपर से गुनगुना पानी पीना है। आप ये करके देखें, 2 दिन के अंदर अंदर किसी भी तरीके की खांसी ठीक हो जाती है।